नमस्कार पुणी थे स्वागत मो चैनल को। आज मुझे नहीं आसी बेसन सीरार रेसिपी। यही सीरा आम हाड़ को शक्त रखे, आमको ठंडा और काशर आराम दिए और आमर मिजाज को भल रखे। कड़ाई बसी से दिंतु 15 ग्राम घी तरली गला से दिंतु 2 चामच बेसन बा 10 ग्राम बेसन। यहाँ को भल भाव भाजी दिंतु 4 ରୁ 5 मिनट ताको लो आंच रे भाजंतु जे पर्यंत बादामी कलर न हो जाए। से दिंतु 100 ml पानी बा आधा ग्लास। बर्तमान दिंतु किसी गोलमरीच और गुजराती गुंड और से गोटे चुटकी हलदी दिंतु एवं भल भाव गोल दिंतु। बर्तमान ए दिंतु 200 ml क्षीर दे या भल भाव घाटी दिंतु। तीन ରୁ 4 मिनिट पर एमती सूप भली कंसिस्टेंसी हो। गैस बंद करी से दिंतु 15 ग्राम गुड़। ध्यान दिंतु कि गैस जमी बंद रहिबो। गुड़ दे ताको भल भाव घोड़े दिंतु। एबे से दिंतु 5 ग्राम बा 5टी पिस्ता बादाम ताको छोट छोट करी काटी पकई दिंतु। प्रस्तुत हो जाए आमर बेसन सीरा। यह 2 जनों प्रस्तुत हो नुआ करी माँ होइतबा महिला मानक पई मध्य बहुत लाभकारी। शीत दिन अपराह्न या गरम गरम पियंतु। अधिक तथ्य जानापी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें। सिंगल सर्विंग मिल आपको 170 कैलोरी, प्रोटीन 4.5 ग्राम, कैल्शियम, फॉस्फोरस और आयरन। वीडियोटी को पूरा देखिथिबार धन्यवाद। मो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करंतु। कमेंट करने को बिल्कुल भूलंतु नहीं।